हमने जो ये नज़ारा देख रहे हैं आप लोग, ये सब सिलवासा सिटी का है और किसी कारणवश बाहर जाना पड़ा है हमें। और मैं ये वीडियो को शूट किया था करीब 7-8 रोज हो गए। और इसमें आप लोगों को बारिश का झलक देखने को मिलेगा। और चलिए बने रहिए इस वीडियो के लास्ट तक। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी कर लीजिएगा और नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। छोड़ना पड़ा ना, बहुत जबरदस्त बारिश है। देख पाएंगे ना, पानी देख। ये साइड वाला ही है ना, इसमें वाला चारों में हाँ पानी आ चुका है इसमें। अभी खैर अभी थोड़ा नीचे है लेवल। छोड़ देंगे आप, कुछ नहीं है तो प्रॉब्लम हो रही है इसलिए हाँ बैक आ रही है गाड़ी, बैक है गाड़ी। आगे बंद कर दूंगा। पानी छोड़ने का अल्टीमेट है वो। हाँ इधर नहीं बारिश होगा, जिधर होगा वो काफी ज्यादा हुआ होगा बॉम्बे में जबरदस्त बारिश है। हाँ। अच्छा पेड़ गिर गया, पेड़ गिर गया ना। हाँ ये भी बात है।